राम जी राम। आज हम आए हैं बिसलपुर बांध घूमने के लिए। टोडा रायसिंह के पास में बिसलपुर बांध है, वहाँ पे घूमने के लिए आए हैं मेरे प्यारे दोस्तों। अच्छे से अच्छे वीडियो दिखाएंगे आपको, शेयर करेंगे। हमारे साथ में है गोकुल राम जी देवासी, और अच्छा से अच्छा वीडियो दिखाएंगे आपको। ज़्यादा से ज़्यादा हमारे वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट में लिख के कैसा लगा। झरने की कल आवाज़ हमारे किताबों में पढ़ाई जाती थी। मास्टरों ने बोला कि झरने की आवाज़ कल मास्टरों ने भी नहीं देखा होगा कि झरने की आवाज़ कैसी होती है, लेकिन वो किताबों के आधार पे ही बोलते थे कि कल की आवाज़ आती रहती है झरनों की। मेरे प्यारे दोस्तों, देखना अभी यहाँ पे झरनों की आवाज़ कैसे होती है। मास्टर किताबी नॉलेज है मास्टरों का, और हम आज आपको साक्षात, मैं मास्टरों का अपमान नहीं करता हूँ, मैं सम्मान करता हूँ, लेकिन कल की आवाज़ जो है वो आज सेम आपको सुनाई देगी झरनों की। क्या बात है, बहुत अच्छा सुंदर दृश्य है। गोकुल राम जी हमारे साथ में है। मेरे प्यारे दोस्तों, आज तक आपने किताबी ज्ञान में सुना होगा, किताबी ज्ञान ही लिया होगा, कल की आवाज़ आती है, और आज हम आपको साक्षात झरनों की आवाज़ दिखाई दे रही है, सुनाई दे रही है। मेरे प्यारे दोस्तों, हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें कैसा लगा आपको वीडियो, और दोस्तों के साथ में शेयर करिए। आज हम आपको प्रत्यक्ष साक्षात झरनों की आवाज़ आप तक पहुंचाएंगे। झरनों की आवाज़ कैसी होती है, किताबों में ऐसे पढ़ाया जाता है झरने की आवाज़ कैसी होती है, लेकिन आज असली झरने की आवाज़ ऐसे होगा। मेरे प्यारे दोस्तों, बहुत ही सुंदर दृश्य है, आप देखते रहिए और आनंद लेते रहिए। गोकुल राम जी हमारे साथ में है, और हम आपको बताएंगे कि आज बिसलपुर बांध घूमने के लिए आए हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, देखो झरने की आवाज़ बहुत शानदार, लोग देखते रह जाएंगे और मुस्कुराते रह जाएंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, यह है बिसलपुर बांध के पास में पहाड़ी इलाका, जहाँ से झरनों की आवाज़ आप तक पहुँचा रही है। राम जी राम। आज हम घूमने आए हैं यहाँ पे। राम।